दोस्तों, आप अपने बाथरूम के लिए एक अच्छे वाटर हीटर लेने के लिए सोच रहे हैं तो आप हैवेल्स की बहुत सारे मॉडल है जो आप अपना लुक चाहे आपके बाथरूम के हिसाब से जो सूटेबल होगा आप ले सकते हैं। 5 स्टार रेटिंग 4 स्टार रेटिंग के हिसाब से अलग अलग मॉडल आपको हैवेल्स की वाटर हीटर में अवेलेबल है। कुछ मॉडल आपको ये देखिए जो सामने देख रहे हैं मेटल बॉडी भी है, और ये देखिए 5 स्टार मॉडल ये आपके फाइबर बॉडी में। तो आप फाइबर बॉडी थोड़ा बेस्ट रहता है, आप चाहे फाइबर बॉडी चाहे मेटल बॉडी कोई भी मॉडल का आप वाटर हीटर को ले सकते हैं।